सो हेलो गाइस, आ चुके हैं एक नए वीडियो में आपके लिए। देन आज विराट सर का फ़ोटो एडिटिंग करने वाले हैं इस टाइप से कुछ। देन प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको भी इस टाइप से कुछ फ़ोटो एडिटिंग करना आ जाएगा पिक्सआर्ट से। देन अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को ऑल पे तो प्लीज़ ऑल पे सेट कर लें ताकि इस टाइप से मैं फ़ोटो एडिटिंग वीडियोस डालता रहता हूँ तो आप तक सबसे पहले आ सकें। सो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए ताकि इस टाइप से कुछ फ़ोटो एडिटिंग करना आ जाएगा। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो सिंपली पिक्सआर्ट ओपन कर लेना है। सो पिक्सआर्ट ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा। देन आपको क्या करना है, प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। देन एडिट ए फोटो पे क्लिक करके फ़ोटो ऐड कर लेना है जिसको भी आप एडिट करना चाहते हैं। तो फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस टाइप से इंटरफेस आ जाएगा। देन आपको क्या करना है, स्क्रॉल राइट करना है। देन स्क्रॉल राइट करने के बाद कटआउट पे क्लिक करना है। देन इसका बैकग्राउंड पहले तो कट आउट कर लेना है। देन कटआउट करने के लिए पर्सन पे क्लिक कर देना है कुछ इस टाइप से। देन अपने आप डिटेक्ट कर लेगा। देन कुछ इस टाइप से डिटेक्ट करने के बाद यहाँ पास डिटेक्ट नहीं किया सो ब्रश पे क्लिक करना है ये वाला। देन इसका हार्डनेस को 100 कर देना है। देन इतना करने के बाद इसका साइज को अपने हिसाब से कर लेना है। देन कुछ इस टाइप से जूम कर लेंगे। देन कुछ इस टाइप से चला लेना है। कुछ इस टाइप से गाइस। सो कुछ इस टाइप से करने के बाद ये ऊपर राइट साइड इस पर क्लिक कर देना, आइस पे आइस अप कर देना है। देन कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो बन जाएगा। सो इतना करने के बाद कर देना है डन। सो डन करने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल राइट करना है इसको भी। देन स्क्रॉल राइट करने के बाद ड्रॉ पे क्लिक करना है। सो ड्रॉ पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इसको कुछ इस टाइप से छोटा कर लेंगे। देन इतना करने के बाद 3 डॉट के बगल पे इस आइकन पे क्लिक करना है। देन एक बार उसी फोटो पे क्लिक करना है। देन इतना करने के बाद 3 डॉट पे क्लिक करना है। सो 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद इसको कर देना है ट्रांसफॉर्म। सो ट्रांसफॉर्म करने के बाद इसको कुछ इस टाइप से छोटा कर लेना है। सो कुछ इस टाइप से छोटा करने के बाद कर देना है डन। सो डन करने के बाद आपको क्या करना है, एक दूसरा फोटो ऐड करना है। देन ऐड करने के लिए प्लस का आइकन पे क्लिक करना है ये ऊपर एम्प्टी लेयर पे। देन एम्प्टी लेयर ले लेंगे। देन एम्प्टी लेयर लेने के बाद ऐड ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है। देन प्लस के आइकन पे क्लिक करके फ़ोटो ऐड कर लेना है दूसरा। सो दूसरा फ़ोटो ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, इसको लॉन्ग प्रेस करके फ़ोटो के नीचे ले आना है, वो जो पहले पीएनजी का नीचे ले आना है। देन आ जाना है बैक। सो बैक आने के बाद इसको छोटा कर लेंगे। देन इसको इस टाइप से कुछ बड़ा कर लेना है। देन पूरा बैकग्राउंड पे। देन इसको यहाँ पास इस टाइप से कुछ एडजस्ट कर लेना है। सो कुछ इस टाइप से करने के बाद आपको क्या करना है, ये सही का आइकन है इस पर सही कर देना है। देन कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो बन जाएगा। देन आपको क्या करना है, इरेजर पे क्लिक करना है। सो इरेजर पे क्लिक करने के बाद दोबारा उस पर क्लिक करना है। देन दोबारा क्लिक करने के बाद ये लाइन पे क्लिक करना है। सो कुछ इस टाइप से करने के बाद इसका साइज़ को 100 कर लेना है, 128 कर लेना है। देन इतना करने के बाद इसका ओपेसिटी को 83 कर लेना है। देन इतना करने के बाद ये 3 का निशान पे क्लिक करना है। देन इसका हार्डनेस को 46 कर लेना है। देन आ जाना है बैक। सो बैक आने के बाद इसको कुछ इस टाइप से हल्का हल्का इस टाइप से कुछ इरेज कर लेना है। सो कुछ इस टाइप से इरेज करने के बाद दोबारा इस आइकन पे क्लिक करना है लाइन पे। देन इस बार इसका ओपेसिटी को 44 रख लेना है। देन दोबारा तीर के निशान पे क्लिक करना है। देन इसका हार्डनेस को
11 रख लेना है, फिर आ जाना है बैक। फिर बैक आने के बाद कुछ इस टाइप से उसी टाइप से इरेज करना है। देन कुछ इस टाइप से करने के बाद दोबारा करेंगे इसी टाइप से। देन इसका ओपेसिटी को 31 कर लेना है। देन तीर के निशान पे क्लिक करके इसका हार्डनेस को माइनस कर लेंगे। देन माइनस करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है। देन कुछ इस टाइप से करने के बाद इसको हल्का हल्का दोबारा इस टाइप से इरेज कर लेना है। इस टाइप से करने के बाद आपको क्या करना है, थ्री डॉट के बगल पे इस पर क्लिक करना है। देन इस पर क्लिक करने के बाद प्लस का आइकन पे क्लिक करना है। देन एम्प्टी लेयर ले लेंगे। सो एम्प्टी लेयर लेने के बाद आपको क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है एम्प्टी लेयर को। देन एम्प्टी लेयर को ये फ़ोटो के नीचे ले आना है, ये वाला। देन फ़ोटो के नीचे ले आने के बाद आ जाना है बैक। बैक आने के बाद जाना है कलर पे। कलर पे जाने के बाद इसका कलर को ब्लैक सेलेक्ट कर लेना है। देन कर देना है डन। सो डन करने के बाद जाना है ब्रश पे। सो ब्रश पे जाने के बाद दोबारा लाइन पे क्लिक करना है। देन इसका हार्डनेस को 128 कर लेना है। देन इतना करने के बाद इसका ओपेसिटी को 47 कर लेना है। देन तीर के निशान पे क्लिक करना है। देन इसका हार्डनेस को माइनस कर लेना है। देन इतना करने के बाद आ जाना है बैक। सो बैक आने के बाद इस टाइप से कुछ चला लेंगे ब्रश को हल्का हल्का। कुछ इस टाइप से अच्छे से चला लेना है गाइस। देन कुछ इस टाइप से करने के बाद आपको क्या करना है, थ्री डॉट के बगल पे दोबारा क्लिक करना है। देन इतना करने के बाद ऊपर वाले फ़ोटो पे क्लिक करना है। देन इसको कर देना है मर्ज। तो थ्री डॉट पे क्लिक करके कर देना है मर्ज। तो मर्ज करने के बाद कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो बन जाएगा। देन इस फ़ोटो पे क्लिक करना है अब। देन फ़ोटो पे क्लिक करने के बाद आ जाना है बैक। तो बैक आने के बाद जाना इरेजर पे। देन इरेजर पे जाने के बाद दोबारा क्लिक करना है इरेजर पे। देन ये लाइन पे क्लिक करना है। देन इसका ओपेसिटी को 100 कर देना है। देन ये तीर के निशान पे क्लिक करना है। देन इसका हार्डनेस को 91 कर लेना है। देन आ जाना बैक। तो बैक आने के बाद इसको कुछ इस टाइप से जूम कर लेना है। तो जूम करने के बाद इसका साइज़ को अपने हिसाब से कर लेना है छोटा। देन कुछ इस टाइप से इसको इरेज कर लेना है यहाँ पास आइज़ के अंदर। देन यहाँ इस पे भी कर लेना उसी टाइप से। तो कुछ इस टाइप से करने के बाद थ्री डॉट के बगल पे इस आइकन पे क्लिक करना है। देन इतना करने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। देन एम्प्टी लेयर ले लेंगे। सो एम्प्टी लेयर लेने के बाद इसको लॉन्ग प्रेस करके इसके फ़ोटो के नीचे ले आना है। देन इतना करने के बाद जाना है ब्रश पे। सो ब्रश पे जाने के बाद इसका हार्डनेस को 34 कर लेना है। देना जाना बैक। तो बैक आने के बाद जाना है कलर पे। कलर पे जाने के बाद कलर वाइट सेलेक्ट कर लेना है। देन आ जाना है बैक। तो बैक आने के बाद इसको कुछ इस टाइप से जूम कर लेना है। देन जूम करने के बाद कुछ इस टाइप से कर लेना है। देन इतना करने का दोबारा इरेजर पे क्लिक करना है। देन इरेजर पे क्लिक करने के बाद थ्री डॉट के बगल पे इस आइकन पे क्लिक करना है। देन एक बार वही फ़ोटो पे क्लिक करना है। देन जहाँ पास अच्छे से इरेज नहीं हुआ है वहाँ पास इस टाइप से कुछ इरेज कर लेना है दोबारा।
सो कुछ इस टाइप से करने के बाद जाना है ब्रश पे। सो ब्रश पे जाने के बाद दोबारा क्लिक करना है लाइन पे। देन इतना करने के बाद इसका ऑपोजिट को 47 कर लेना है। देन तीर के निशान पे क्लिक करके इसका हार्डनेस को माइनस कर लेना है। देन माइनस करने के बाद इसको कुछ इस टाइप से जूम कर लेना है पहले तो। देन जूम करने के बाद दोबारा क्लिक करना है। देन इसका साइज़ को 31 कर लेना है। देन कुछ इस टाइप से चला लेना है। देन इस आइस पे भी उसी टाइप से कर लेना है गाइस। तो कुछ इस टाइप से करने के बाद इसका ओपेसिटी को 21 कर लेना है। देन इतना करने के बाद इसका साइज़ को बड़ा कर लेना है। देन बड़ा करने के बाद हल्का हल्का यहाँ पास कुछ इस टाइप से चला लेना है। देन इतना करने के बाद दोबारा उसी टाइप से इस आइस पे भी उसी टाइप से कर लेना है जूम करके। सो कुछ इस टाइप से करने के बाद इसका ओपेसिटी को 11 कर लेना है। देन साइज़ को अपने हिसाब से करके हल्का हल्का यहाँ पर भी चला लेना है कुछ इस टाइप से। देन इतना करने के बाद यहाँ पे भी इस टाइप से कुछ चला लेना है। तो कुछ इस टाइप से करने के बाद आपको क्या करना है, थ्री डॉट के बगल पे इस आइकन पे क्लिक करना है। देन इतना करने के बाद इसको कर देना है मर्ज। सो मर्ज करने के बाद कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो बन जाएगा। देन आपको क्या करना है, दोबारा थ्री डॉट पे क्लिक करना है। देन थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद लेफ्ट आइकन पे क्लिक करना है। देन एम्प्टी लेयर पे क्लिक करना है। देन एम्प्टी लेयर पे क्लिक करने के बाद इसको लॉन्ग प्रेस करके ये फ़ोटो के नीचे ले आना है। देन आ जाना बैक करने के बाद जाना है कलर पे। कलर पे जाने के बाद इसी टाइप से कुछ कोई सा भी कलर सेलेक्ट कर लेना है। फिर आ जाना है बैक करने के बाद जाना है ब्रश पे। सो ब्रश पे जाने के बाद इसका साइज़ को 128 कर लेना है। देन 36 कर लेंगे इसका ओपेसिटी को। देन इसका हार्डनेस को माइनस कर लेना है। देन माइनस करने के बाद कुछ इस टाइप से चला लेना है। देन इतना करने के बाद फिर डॉट के बगल पे जाना है, फिर इसको ऊपर कर लेना है, जूम कर लेना है कोई हो गया। सो जूम करने के बाद कुछ इस स्टेप से आपको फ़ोटो बन जाएगा। देन आपको क्या करना है, डन कर देना है। सो डन करने के बाद आपको क्या करना है, दोबारा कलर पे जाना है। देन कलर पे जाने के बाद इस बार ब्लू सेलेक्ट कर लेना है। देन कुछ इस टाइप से करने के बाद दोबारा उसी टाइप से करना है गाइस, सॉरी। देन इसको भी कर लेना है ट्रांसफॉर्म। तो ट्रांसफॉर्म करने के बाद इसको कुछ इस टाइप से बड़ा कर लेना है। सो कुछ इस टाइप से करने के बाद कर देना डन। सो डन करने के बाद आपको क्या करना है, दोबारा थ्री डॉट के बगल पे क्लिक करना है। देन इसका ओपेसिटी को माइनस कर देना है 36। देन इसका भी माइनस कर देना है 13 के अराउंड आसपास रख देना है। देन इतना करने के बाद आपको क्या करना है, एड ऑब्जेक्ट पे क्लिक करना है। देन इस स्टिकर पे क्लिक करके सिंपली किंग सर्च कर लेना है कुछ इस टाइप से। तो सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल अप करना है। देन स्क्रॉल अप करने के बाद ये वाला PNG सेलेक्ट कर लेना है।
सो सिलेक्ट करने के बाद आ जाना है बैक। सो बैक आने के बाद इसको कुछ टाइप से जूम अप कर लेना है, देन इसको यहाँ पास कुछ ही टाइप से एडजस्ट कर लेना है। देन इतना करने के बाद कर देना डन। सो डन करने के बाद कुछ इस टाइप से आपका फ़ोटो बन जाएगा। देन इस वीडियो को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।